बच्चों, ये है चिड़िया। चिड़िया को कहते हैं स्पैरो। स्पैरो चिड़िया। चिड़िया बोले। ये है कौवा। कौवे को बोलते हैं क्रो। क्रो कौवा। कौवा बोले। ये है कबूतर। कबूतर को कहते हैं पिजन। पिजन कबूतर। पिजन बोले। ये है तोता। तोते को कहते हैं पैरट। पैरट करता। ये है उकाब। उकाब को इंग्लिश में कहते हैं ईगल। ईगल करता। ये है उल्लू। उल्लू को कहते हैं आउल। आउल उल्लू। ये है सार्स। सार्स को इंग्लिश में कहते हैं क्रेन। क्रेन सार्स। ये है बतख। बतख को कहते हैं गूस। गूस बतख। ये है मुर्गी। मुर्गी को कहते हैं hen। hen मुर्गी। मुर्गी बोले। ये है मुर्गा। मुर्गा को कहते हैं रूस्टर। रूस्टर मुर्गा। मुर्गा करता। ये है हंस। हंस को कहते हैं स्वान। स्वान हंस। ये है मोर। मोर को कहते हैं पीकॉक। पीकॉक मोर। ये है टर्की। टर्की को टर्की कहते हैं। ये है शुतुरमुर्ग। शुतुरमुर्ग को कहते हैं ऑस्ट्रिच। ऑस्ट्रिच शुतुरमुर्ग। ये है फ्लेमिंगो। फ्लेमिंगो। ये है कठफोड़ा। कठफोड़ा को कहते हैं वुडपेकर। वुडपेकर। ये है शहदखोर परिंदा। इसे कहते हैं ह्यूमिंग बर्ड। ह्यूमिंग बर्ड। ये है चील। चील को इंग्लिश में कहते हैं काइट। ये है गिद्ध। गिद्ध को हम वल्चर कहते हैं। वल्चर गिद्ध। ये है कोयल। कोयल को कहते हैं कुकू। कुकू कोयल। ये है बुलबुल। बुलबुल को कहते हैं नाइटिंगेल। नाइटिंगेल बुलबुल। ये है हुदहुद। हुदहुद को कहते हैं हपोई। हपोई हुदहुद। ये है फाख्ता। फाख्ता को कहते हैं डव। डव फाख्ता।